तो स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube चैनल जिसका नाम है टेक्निकल साहिब जी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, अगर आप अपने फ़ोन में आपने कस्टम रोम डाली हुई है, अगर जो आपको साउंड है वो MI का नहीं मिल रहा, तो आप डॉल्बे जो MI की तरफ से आता है उसको इंस्टॉल करना चाहते हैं। तो कैसे इंस्टॉल करना है मैं आपको बता देता हूँ। मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें डिफ़ॉल्ट ये वाला डॉल्बे हमें मिलता है जो कि मोटरोला का है, मोटो ऑडियो लिखा है। इसमें कुछ ज़्यादा मुझे अच्छा नहीं लगता, ये इससे कोई इफ़ेक्ट भी नहीं पड़ता। तो दोस्तों, अगर आप MIUI का जो डॉल्बे है उसको इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आपको मैं आज बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके लिए आपको MIUI कोर जो फाइल चाहिए और मी साउंड की ये दो फाइलें दोस्तों आपको फाइलें चाहिए। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपके फ़ोन में जो मैजिक्स मैनेजर जो डाउनलोड ज़रूर होना चाहिए, जो कि मेरे पास अभी है। इसको कैसे इंस्टॉल करना है, सिंपली आपको अपनी रिकवरी में जाना है और जो भी लेटेस्ट वर्जन है वो आपको सर्च कर लेना है, डाउनलोड कर लेना है। जिप फाइल चाहिए जो 25.1 जो इसका मैजिक्स का लेटेस्ट चल रहा है, उसको आपको रिकवरी में जाके इंस्टॉल कर लेना है। ये इंस्टॉल हो जाएगा और फिर आपको APK इंस्टॉल कर लेनी है इसकी जिप की। और जिप को हटा के दोस्तों APK लिख देना, आपका APK बन जाएगा और इंस्टॉल कर लेना। आपका जो मैजिक्स मैनेजर है वो इंस्टॉल हो जाएगा। और हम डॉल्बे की बात कर रहे हैं तो आपको क्या करना है, मैजिक्स ओपन कर लेना है, मॉड्यूल पे क्लिक करना है। ये मॉड्यूल है, मॉड्यूल पे क्लिक करेंगे, मॉड्यूल, और यहाँ पर लिखा है इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज। इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज को आपको साइड से स्वाइप करना है, Mi 11X में जाना है जहाँ भी आपने डाउनलोड करके रखा होगा। तो मेरा तो डाउनलोड में ही है। तो क्या करना है, आपको सबसे पहले ये फाइल डाउनलोड करनी है, MIUI कोर। MIUI कोर को आपको सिलेक्ट करना है और ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है। एक बार आपको क्या करना है, इसको रीबूट कर लेना है। और फिर आपको क्या करना है, आपको जाना है अपने फिर मैजिक्स मैनेजर के ऊपर। मैजिक्स मैनेजर को फिर आपने मॉड्यूल पे क्लिक करना है और इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज पे क्लिक करना है। और आपको मी साउंड को, ये जो द्वारा दूसरी फाइल है मी साउंड को, पहले हमने मी कोर को इंस्टॉल किया था, मी साउंड को अपने इंस्टॉल कर लेना है। और फिर रीबूट करेंगे। और हम देखेंगे कि हमारे फ़ोन में जो मी साउंड इंस्टॉल हुआ है कि नहीं हुआ है। देखिए, जो साउंड का ऑप्शन आ चुका है, जो डॉल्बे है वो आ चुका है। तो देख सकते हैं ये वर्क हमारे फ़ोन में अभी इंस्टॉल हो चुका है। और इसका जो हम सेटिंग में भी जाएंगे और साउंड में जाएंगे और हमें जाना है साउंड इफ़ेक्ट में। साउंड इफ़ेक्ट में हम देख सकते हैं हमारा जो साउंड इफ़ेक्ट है वो डॉल्बे साउंड इफ़ेक्ट है, जो डॉल्बे MIUI का हमें मिल चुका है। ऐसे आप अपने फ़ोन में MIUI का डॉल्बे एटमॉस इंस्टॉल कर सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।